So today is Monday and we're going for classes. First of all, we'll go to mess for breakfast. Then afterwards, we have class at around 8:20. First class is of which subject? 8:25. डेटा साइंस. डेटा साइंस. तो डेटा साइंस की क्लास है और उसके बाद लैब भी है उसकी. इसमें MLS है. लेकिन डेटा साइंस में कुछ खास पढ़ा नहीं है अभी हमने. देखते हैं लैब किसकी होगी. जस्ट अभी डे स्टार्ट हुआ है. वी डिडंट गो जिम और कहीं और. गुड मॉर्निंग गाइस. गुड मॉर्निंग. इंडिया में भी होते हैं. पता भाई किसका डेटा साइंस का है जो सुबह पहला पीरियड था. वी आर गोइंग टू पी ब्लॉक फॉर आवर लैब. DSC की लैब है अभी. और कुछ बोलना है? नहीं, 1:20 का रास्ता है इधर सुबह. पूर से बारी. कैसा होना चाहिए? आज साथ में ना तो तिवारी है ना त्यागी है. त्यागी आया नहीं है और तिवारी ऊपर ही रह गया. क्या कर रहे हैं अयोध्या में नंबर 1 के तरफ. अयोध्या गया है हर्ष और तिवारी आ रहा है. उतर रहा है नीचे. सीढ़ियों से आएगा शायद. तो हम यहीं पे वेट करेंगे उसका. हम पता नहीं क्यों जल्दी भाग आए क्लास से. हो गई थी क्लास तो भाग आए. आप मीठा है. ऐसे मत बोल यार. तुम यहाँ स्टॉप. ओके. भाई सुभांशु शुक्ला. चलो भाई अब आ रहा है कोई यार. यूजी वालों के टाइम पे खतरनाक लोग आ रहे हैं. चलो. हुआ अभी हमने देखा अभी हमने नोटिस बोर्ड पे देखा कि यूजी के ओरिएंटेशन में कौन कौन आ रहा है. भाई सही लोग आ रहे हैं आपकी ओरिएंटेशन में. हमारा तो खाली निपटा दिया. और अभी हर जगह कॉफ़ी मशीन्स लगा दी है तो कॉफ़ी लेकर आ रहे हैं. तो हफ्ते भर तो हमें भी कॉफ़ी मिलने वाली है. मतलब डिस्टेंस से कॉफ़ी मशीन्स लगी हुई हैं हॉस्टल के पास. हमारे टाइम पे भी लगी थी बट हमारे टाइम पे जल्दी हटा दी थी. यहाँ पे भी लगी थी. उसमें लगी थी लॉन्च में. बाहर नहीं उसमें लगी लगी थी, बाहर नहीं लगी थी. हाँ ठीक है. अभी हम क्लास के लिए जा रहे हैं. 1x0.5 देखिए. तो अभी हम लोग क्लास के लिए खेल खत्म हमारा. सिस्टम के पास हमेशा सॉल्यूशन. वी आर गोइंग फॉर वर्कशॉप. बहुत लेट हो चुका है बट स्टिल वो करिए.
थोड़ा सा हमारे लिए चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो गई हैं। ये जो वर्कशॉप है 3D प्रिंटिंग की, हमें बताया गया था कि यार क्लास के बाद मतलब 3 बजे शुरू होगी, हमारी क्लास 3:50 तक चलती है, तो थोड़ा सा मिस होगी क्लासेस, वर्कशॉप मिस होगी, बट एट अराउंड 3:50 की वर्कशॉप स्टार्ट होगी। तो हमें ऐसा बताया, इसलिए हमने पार्टिसिपेट किया। अब एक वर्कशॉप चल रही है 10 बजे से, इतना सारा मिस हो गया। एंड ये प्रॉब्लम है, बट स्टिल अभी कह रहे हैं आधा घंटा हैंड्स ऑन चल रहा है। अभी सॉफ्टवेयर से 3D प्रिंट्स मॉडल्स बनाने सिखा रहे हैं। तो अभी हम लोग आज लैपटॉप नहीं लाए थे, तो वापस हॉस्टल जाके लैपटॉप लेकर आ रहे हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं लैपटॉप लेने। टाइम बहुत कम बचा है, बट लैपटॉप लेकर आएंगे। जितना भी 20 मिनट 25 मिनट जो भी चलेगा, इनसे सॉफ्टवेयर सीख लेंगे, बेसिक मॉडलिंग सीख लेंगे। बैठाएंगे यार, पैसे दिए हम लोगों ने। पहले तो हमें गलत इन्फॉर्मेशन दिया, अगर ये पहले ही बोल देते कि सुबह से चलेगा वर्कशॉप और 5 बजे तक ख़त्म हो जाएगा, तो हम रजिस्टर नहीं करते। जब हमारी क्लास 4 बजे ख़त्म हो रही है, तो हम क्यों रजिस्टर करें फिर 1 घंटे के लिए? सर्टिफिकेट कह रहे हैं दे देंगे, बट मेन चीज़ सर्टिफिकेट थोड़ी ना है। मेन चीज़ है भाई सीखना, 3D मॉडल बनाना है और हैंड्स ऑन मिले, बट वही नहीं हो रहा है। तो ये खुद दिक्कत आके है। बड़ा कह रहे थे 4 से 5 हाँ, वही घूर रहे हैं। मेरे को घूरता बड़ा अजीब लगता है, अपने आप बट घूर रहे हैं, हैं? अपने आप घूरते हैं, कौन सा जो है। हम तो उनकी थोड़ी वीडियो बना रहे हैं, अपनी बना रहे हैं। ठीक है, सीधे है ना यहाँ से? सीधा बस सीधा। ठीक है। तो ये बी ब्लॉक था, यहाँ ही वर्कशॉप चल रही है 3rd फ्लोर पे। ये ब्लॉक अभी हम ये ए था, ओके। अभी हम जा रहे हैं लैपटॉप लेकर आए। ओह यार, सीधे से निकल जाए। अंदर घुस गई। क्यों मजाक वाला काम? मजाक वाला काम। यहाँ आएंगे तो आपको समझ लगेगा। भरा है बेटा, भरा है। ऊपर में ठीक है, अच्छा है, नाप का भी है। नीचे ऊपर में नीचे टाइम उतना बढ़िया नहीं है। चले चल चल चल, आते हैं ना, लैपटॉप लेने आए थे। आई थिंक सर मैंने चेक किया है। बिल्ली को देख रहे थे। बिल्ली तो गाड़ी के नीचे घुस गई। हाँ, वो बार बार कोई आता है, बिल्ली नीचे घुस जाती है। चलो जी, पूरा शॉर्टकट से C4। हाँ, कॉफ़ी लेने गए थे और बोल दिया स्टूडेंट्स के लिए कॉफ़ी नहीं है, सिर्फ पेरेंट्स के लिए कॉफ़ी है। सुबह से तो पी रहे हैं, बट यहाँ पे मना कर दिया, कोई नहीं। यानी कि 3-4 दिन बाद यहाँ से मशीन हट जाएगी। जो पिछले बार भी वही हुआ था, यहाँ तो रखी भी नहीं थी। यहाँ तो रखी भी नहीं थी पीजी वालों के टाइम पर, बट यूजे वालों के टाइम पर है पेरेंट्स के लिए कॉफ़ी, नींबू पानी विच वी आर हैविंग। खैर नींबू पानी तो हम जुगाड़ लगा के पी लेते हैं, वैसे भी पी लेते हैं। बेनेट। वर्कशॉप गए हम लोग, वापस आए, लैपटॉप लेके गए वर्कशॉप के लिए। एंड जब तक लैपटॉप लेके वापस गए, उनका आधे घंटे तक चलेगा सेशन, लेकिन हमारे पहुंचते ही सेशन पैक कर लिया उन्होंने पूरा, लाइक जा रहे थे। वी विल हैव टू मैनेज क्लास और वर्कशॉप। वर्कशॉप 10 बजे शुरू हो रही है, क्लासेस 8 बजे शुरू हो जाती है, क्लासेस चलती है 4 बजे तक या 3 बजे तक, और वर्कशॉप चल रही है 5 बजे तक। बट आज तो 5 भी नहीं चली, आज तो 4:15 पे ख़त्म। वी मिस्ड, मतलब पहले इनका वर्कशॉप पूरी मिस कर दी। बस पूछ के आ गए हम लोग कि भाई क्या क्या कराया, कौन से सॉफ्टवेयर पे करना है बता दो। तो ऑटोडेस्क बताया, कैसे लॉगिन करके स्टूडेंट वाला सब्सक्रिप्शन लेना है वो बताया। तू तो गाड़ी ले लेना।
में समझने को होगा तो समझने में टाइम लगेगा। Talking to my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, he makes me feel like nobody else, nobody else. My love, he doesn't love me, so I tell myself. I tell myself, one, to pick up the phone, he's only calling you when he's drunk alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be his friend, you know you're gonna wake up in the bed in the morning. So you tell him, you ain't going over him. I got news, I count him. I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoke and mirrors keeps waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, I've been the heartbreaker. Wait, never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Say no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. I see this light, like a swinging vine, swing my way across the line. In my face is flashing signs, seeking answer, yes you're fine. Oh, but I'm not that old, young, but I'm not that bold. I don't think the world is sold, I just do it told. I feel something so right, doing the wrong thing. Hey. इसमें मिलियन होंगे 3 बिलियन Innocent day, I keep her in check. And you gonna say, oh, she wasn't the best. याद रहिए सीरियसली But it's all up in the water, oh, na, na. I'm on my back to in this matter, oh, na, na. Oh, my heart is in Havana. My heart is in this matter. Tell me, don't know I can do it. When I get finished. याद रखना When I get finished. फिर यार यहाँ लो भाई टेनिस कोर्ट का तो रूप ही बदल दिया बैडमिंटन कोर्ट का रख दीजिए इसमें ये वाली बड़ी वाली में हाँ हो गया भाई जगह ऑब्वियसली मालूम था कम पड़ेगी जगह पूरे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में वेटिंग एरिया बना दिया लेकिन एक चीज़ सही है वेटिंग एरिया वो रहा पेरेंट्स के लिए और रजिस्ट्रेशन सामने होगा
भाई बासमती आपका इंतजार कर रहा है। ओह सो क्लोज। सर आज आए हैं हमारे साथ काट कर सर हैं ये। हेलो स्टूडेंट्स। आज हमारे साथ इनने बास्केटबॉल खेला और वॉलीबॉल तो ये उस टाइम तक नहीं आ पाए थे। ग्रंथ सिखा रहा था सर को कि खिलाना कैसे खेलते हैं। नहीं, मुझे तो कभी आता कभी नहीं। सीख लेना चाहिए गाइस, सॉरी स्टूडेंट्स। ओके आ रहा है ग्रंथ। मुझे तो कुछ नहीं आता खेलना, बस थोड़ा बहुत खेल ही लेता हूँ। जिस दिन मैं नहीं हूँ उस दिन तुम लोग क्लिप्स रिकॉर्ड करो छोटी मोटी, हम्म। कुछ इंटरेस्टिंग हो रहा है तो शेयर कर दो, हम्म। एडिट करके डाल दूँगा। हम लोग 1 घंटे से बास्केटबॉल खेल रहे थे, मतलब बास्केटबॉल भी खेला, थोड़ी देर वॉलीबॉल भी खेला, वॉलीबॉल से बास्केटबॉल भी खेला और बैडमिंटन भी खेला। अभी आए मेस में, डिनर करने के बाद जाएंगे फ्रेश होने। हेलो गाइस, तो टाइम हो गया कितना? दिन हो गया है। टाइम क्या हो रहा होगा अभी? गैस फ़ोन नहीं चेक करना, गैस 9, क्योंकि हम लोग 35 पे मेस गए थे तो ऑलमोस्ट 9:20 हो गया होगा। 9:20 हो रहा है ना, ठीक है। ओके, अभी हम लोग वॉक कर रहे हैं, खाना खा के आ चुके हैं। मैंने कुछ ज़्यादा ही खाना खा लिया और वॉक कर रहे हैं। 10-15 मिनट वॉक करेंगे जब वापस थोड़ा हॉस्टल जाएंगे। उसके बाद फ्रेश होकर रिवीजन वगैरह है। क्या बचा है? पाइथन कोड बचा है ना, पाइथन कोड की प्रैक्टिस देन सोना। आज का व्लॉग बस यही, आज के व्लॉग में इतना ही। कुछ और बात करनी है सर जी? नहीं, ओके। वी हैव नाउ 300+ सब्सक्राइबर्स एंड बहुत अच्छी प्रिपरेशन चल रही है यूजी के लिए भाई। तो हाँ, ये बताना, देखो वहाँ पे टेंट वाला लग रहा है। जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है जिसके अंदर बास्केटबॉल कोर्ट है, उस कोर्ट में रजिस्ट्रेशन का लगा दिया है पूरा सिस्टम। कंप्यूटर्स हैं, सीट्स हैं। और जो बैडमिंटन कोर्ट है वहाँ तो सिटिंग एरिया बना दिया, वेटिंग एरिया। ओके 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 ओके। तो जो मैंने रिपोर्टिंग डे वाली वीडियो में जो दिखाया था ना, वो तो है पीएचडी के लिए 1000। मुझे लगता है यूजी के लिए ना, मतलब बड़ी जगह करने के लिए इन्होंने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में किया है। यहाँ टेंट लगा रहे हैं, बाहर ओपन जिम है वहाँ पे। वहाँ पे तो उधर कर दिया था। तो यूजी पीजी और पीएचडी में कम थे, बट यूजी के लिए बहुत खतरनाक जगह, मतलब एकदम लास्ट तक बना रहे हैं, कुछ ना कुछ बनाए जा रहे हैं। समझ ही रहा हूँ मैं यार, क्या भीड़ होगी। बाकी स्टूडेंट्स भी, बाकी प्रीवियस जो चल रहे हैं, सेकंड थर्ड ईयर के भी हैं स्टूडेंट्स आ चुके हैं कैंपस में, बाकी आ रहे हैं धीरे धीरे। तो बस यही, एंड दिखना शुरू हो गई है, क्राउड दिखना शुरू हो गया है। और कुछ आज के लिए इतना ही गाइस। एंड कमेंट करो कुछ चाहते हो ब्लॉग में देखना तो, और कुछ एक्टिविटी चाहते हो, और जिस किसी को भी मिलना है तो इंस्टाग्राम में डीएम कर देना दैट आई वांट टू मीट यू। और जब डेट आ रहे हो, जिस कोर्स के हो, एंड अगर इंस्टाग्राम पर नाम करेक्ट नहीं है तो अपना नाम भी शेयर कर देना। एंड और अभी के लिए बाय बाय गाइस, सी यू, जय हिंद, जय भारत। सावधान रहें, सतर्क रहें। ओके गाइस, बाय, गुड नाइट। कुछ होगा तो ऐड कर दूंगा, वरना बस नहाने के बाद रिवीजन का ही सोचा है, नथिंग एल्स।
अगेन अनदर बाय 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 बाय। कैमरे में देखने की आदत डालनी पड़ेगी, अभी देखता नहीं हो कैमरा।